यह बूढ़ा केला बहुत बीमार होता है और मरने वाला होता है, लेकिन मरने से पहले सेब खाना चाहता है। लेकिन केले के पास एक ही सेब था जिससे उसका मन नहीं भरता। तभी केले को एक आइडिया आता है और वह सेब का पेड़ लगाने की सोचता है। फिर वह एक गड्ढा खोदकर उस सेब को गाड़ देता है और पानी की तलाश में निकल जाता है। कुछ दूर जाने के बाद उसे संतरे का पेड़ दिखाई देता है। केला संतरे के पेड़ के पास जाता है और कुछ संतरे तोड़ कर लाता है। फिर उसी गड्ढे में संतरे का रस निचोड़ कर डाल देता है। अगले दिन जब केला वापस आता है तो देखता है कि पेड़ पर तो बहुत सारे संतरे लगे हुए हैं। केला उदास हो जाता है और फिर संतरे का जूस पीकर लोगों से लाइक और सब्सक्राइब करने को कहता है।